अब किसी का भरोसा नहीं, आप भी हमसे पर्दा करो। अब किसी का भरोसा नहीं, आप भी हमसे पर्दा करो। अब किसी का भरोसा नहीं, आप भी हमसे पर्दा करो। अब किसी का भरोसा नहीं। गौर करिएगा भैया जी, ऐसा कोई मत जाए, आवाज शीशा टूटे दिल मत जाए, दिल टूटे आवाज न आए। शीशा टूटे दिल मत जाए, दिल टूटे आवाज न आए। शीशा टूटे दिल मत जाए, दिल टूटे आवाज न आए। साथ जैसे दोस्त सच्चाए, आप जैसे ₹201 का पुरस्कार है। बच्चे को आशीर्वाद है मंडली की ओर से। भगवान इनको बल बुद्धि विद्या दे, आगे चल करके अपने 100 परिवार का नाम रोशन करें। आगे आप हैं स्वर्गीय हमारे श्री शेष जवाहर बाबू के बड़ी बेटी ग्राम लगौड़ा, इनके स्वजन से ₹501 का दान है। देखिए बेटी की ओर से दान आया है। मैं तहे दिल से बाबूजी को बार बार वंदन करता हूँ, नमन करता हूँ कि आप जहाँ भी हैं वहीं से अपने सभी बेटा बेटी पर आशीर्वाद बनाए रखिए, ये कामना करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। मैं आगे लाइन गा रहा था भजन का कि शीशा टूटे दिल मच जाए, दिल टूटे आवाज ना आए। सांप डसे तो दोस्त बचाए, लेकिन दोस्त डसे तो कौन बचाए। ए भैया आगे कभी कहा है, मैं सुनाऊं आप स्वर्गीय जवाहर बाबू के भाई खलट यादव जी, खलट यादव जी की ओर से भगवान के दरबार में ₹101 का दान है। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे क्योंकि अगर दोस्त ने बच लिया, अगर जिससे दोस्ती है उसके उसने गद्दारी कर दी तो फिर बचाने वाला कोई नहीं। इसीलिए कवि ने कहा है अपनों से तो गैर ही अच्छे, अपनों से तो गैर ही अच्छे, अपनों से तो गैर ही अच्छे, अपनों से पुनः हमारे जवाहर बाबू के भगीना है मुकेश यादव जी, इनके स्वजन से ₹100 का दान है माता जी को। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। दुश्मना
पास था आज है वो दूसरे के यहाँ। यानी ये धन, ये दौलत, ये संपत्ति और ये आदमी का भी कोई ठिकाना नहीं। आपसे दोस्ती है, आपसे भी बात ले लिया और आपके जो एंटी पार्टी है वहां पहुंच गया। देखिए आपका बात उधर भी कह दिया, कहा है ना कल इस खुशी का भरोसा नहीं, हर खुशी का भरोसा नहीं। और आप हैं हमारे स्वर्गीय जवाहर बाबू के बड़े बड़े जलंधर जी का सारू दीपक यादव जी। देखिए ग्राम बोरपर उन्होंने 501 रुपया दान दिए हैं। तोहरे बिना सुना लागे बहल अपरिया। आइए इनका फरमाइश समय तो कम और फरमाइश आएगा और वो सरकार 500 के साथ है तुरंत